इसमें से गिरा है बच्चा, इसमें था कॉकटेल का। दो अंडे खराब भी हैं। ये पुलिस आ रही है। इसका चोट कैसे लग रही है? ये वही होगा जो बाहर निकला होगा। इसके मुंह पे चोट लग रही है। खिला रखा है इसे एक्सीडेंट में भारी। पीला है ना। पीला। इसमें है ही नहीं बच्चे। अब बच्चे कहाँ गए भाई कॉकटेल के? एक है इसमें, एक है, एक है इसमें। अंडे बहुत सारे हैं लेकिन क्या कर रहे हो इसमें तुम? अंडे देख रहे हो? ये भी क्या बच्चा है? इसके अंदर तो बच्चा है, दिखाना। नहीं है ना, हैगा। नहीं है। ये कबूतर है। ये कबूतर है, ये चिड़िया कबूतर है, इतने छोटे छोटे।